प्रदर्शन करेगी कैसे देखते हैं सर इसको वो बताएंगे किस तरह से जो बजट है लोगों के लिए हित में है ये तो होना चाहिए क्यों विपक्ष ने ऐसा आवाज उठा रहे हैं बजट के लिए कुछ नहीं है दो पंत के लिए किया ज्यादा ये जो मिष सोचने वाला आदमी को सोचने रहे हैं इसलिए तो उनका सही बजट का दिशा क्या है क्या मजबूती हो रहा है हमारा इकोनॉमिकल बेस तो इसलिए जानकारी देना तो बहुत अच्छा कदम है सर आ, बंगाल में सुभंता मजूमदार ने उठाया इसी पर जो टीएमसी के सांसद सुदीप बंदोपाध्याय हैं उन्होंने कहा है कि बंगाल का विभाजन कभी नहीं होगा पहले सुभाष सिंह ने गोरखा की मांग की थी तो बंगाल के लोगों ने इसका विरोध किया था अब उन्हें नहीं पता कि लेकिन उन्हें पता होना चाहिए कि बंगाल के लोग इसे पसंद नहीं करते हैं। अगर वे ऐसा ही करते हैं तो जैसे सीपीएम और कांग्रेस शून्य हो गए दो हजार छब्बीस में भाजपा भी शून्य हो जाएगी देखिए काम ही है भ्रम फैलाना जनता का विभाजन का क्या है वो तो स्पेशल पैकेज किसी इलाका के हो सकते सी फंड बंगाल में दो तीन डिस्ट्रिक्ट में लागू होता है तो ऐसा पैकेज भी लागू हो सकते आ, सारी हिंदुस्तान का अंदर जोन में जो स्पेशल पैकेज है क्यों वहाँ टाइबल ज़्यादा है पिछले वर्ग है तो कनेक्शन का, रोड भी वीक है इसलिए उधर डेवलप होना बहुत ज़रूरी है इस सेम तरफ वो जो बेंग, नॉर्थ बंगाल का स्थिति कोई कोई इलाका सेम ईस्टर्न ईस्टर्न जोन का जहाँ स्थिति है वहाँ भी सेम है तो इसलिए वहाँ का डेवलपमेंट चाहिए वहाँ जो पिछले वर्ग बहुत है पहाड़ी एरिया है तो उनका डेवलप होना चाहिए तो इसमें क्यों विभाजन का पॉलिटिक्स हो सकती है डेवलपमेंट का पॉलिटिक्स होता है वो हमेशा भ्रम फैलाना टीएमसी का काम है इसलिए सुदीप बंधाय ने जानबूझकर ये টিএমসির কাজই হল মানুষকে মিথ্যা প্রচার করা অপপ্রচার করা যেমন সিএর ব্যাপারে প্রচার হয়েছে বিভিন্ন ক্ষেত্রেই প্রচার হচ্ছে এখানে উত্তর পূর্বাঞ্চলের জন্য যে ডেভেলপমেন্ট স্কিম আছে তা সেখানে একই জলবায়ু একই অবস্থা ওখানকার ডেভেলপমেন্ট হয়নি টিএমসি গভর্নমেন্ট উত্তরবঙ্গের উন্নয়ন করেনি তাই পাহাড়ি এলাকায় বিশেষ করে উত্তর পূর্বাঞ্চলের যা অবস্থা আছে তার সঙ্গে বহুত তালমিল আছে তো সেই এলাকার মানুষের উন্নয়ন যদি করা সম্ভব হয় তো বাংলার ক্ষেত্রেও খুবই লাভজনক কিন্তু ওরা ভোট হারানোর ভয়ে এরা অপপ্রচার করছে কেন্দ্রীয় প্রকল্প চুরি করে যেমন অপপ্রচার করা হয় নাম বদল করে দেওয়া হয় কারণ কেন্দ্রের প্রকল্প হয়ে গেলে পরেই মানুষের সুবিধা হয়ে যাবে যেমন স্বাস্থ্যসাধী কাদের কথা বলে আয়ুষ্মান ভারতের যে কার্ড না নেওয়া মানুষকে অনুন্নয়নের বেকায়দায় ফেলে দেওয়া ওদের কাজ আছে তাই ওরা অপ প্রচার করবে সুকান্ত মজুমদার যেটা বলেছেন একদম সঠিক বলেছেন বাংলার উন্নয়নের জন্য স্পেশাল প্যাকেজ নেওয়া উচিত সাদরে গ্রহণ করা উচিত তৃণমূল